हेलो गाइस, आज लगाने वाले हैं कावासाकी ZX-10R में एसी का साउंड सिस्टम। तो उसके लिए एग्जॉस्ट खोल लिया जाता है, बिना एग्जॉस्ट के साउंड इसका। डीकैट हटाकर साउंड चेक करते हैं। अब इसमें लगाया जाता है डीकैट पाइप। ये एसी का एग्जॉस्ट है जो बाइक में लगाना है, और ये कंपनी की तरफ से आते हैं टाइटेनियम हेडर। तो इससे पहले इस बाइक में शॉर्ट कैन लगा के देख लेते हैं, और दूसरा साउंड सिस्टम लगाते हैं। फिर इसमें एसी को कर देते हैं फाइनल।